लगता है आज फिर नुकसान हुआ। आज फिर नुकसान हो गया। जल्दी कर यार, बहुत नुकसान हो गया। नमस्ते सर। फिर से? हाँ सर, बार बार हो रहा है। सर मामूली सी टीएफ की प्रॉब्लम है। ऐसे वैसे डीएफ से एग्जॉस्ट में डिपॉजिट हो जाता है, जिसके कारण ट्रक में आती है हिचकी यानी रुकावट। पर इंडियन ऑयल क्लियर ब्लू डीएफ की हाई क्वालिटी फॉर्मूले से आपकी ट्रक चलती जाएगी और पर्यावरण भी सही रहेगा। चले बे, सब काम हो गया। कोई याद कर रहा है तुझे भी क्लियर ब्लू डीएफ की जरूरत है। इंडियन ऑयल क्लियर ब्लू यानी सुपर इमिशन कंट्रोल।